आम चैनल को मिलगला यूट्यूब सिल्वर प्ले बटन जहाँकि आपण मैंने निहाती देखते मुझे निजे आपको आउ टे पूरा अनबॉक्सिंग भी करके देखी जहाँकि से अवार्डटा आमको कौन पाई मिलला मुझे आपको वीडियो रे कहबी आपण को भल पाइबा आपण को सपोर्ट पाई आम चैनल में 1 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गले जहाँकि ए अवार्डटा मत एबे मिललानी मत पाखापाखि 5 मास पूर्व मिल सारे किंतु कौन सी गोटे कारण मुझे वीडियो अपलोड करके आनी पार नथली जे मते मिल जाइए मुझे जन भी नी तो मत कि बहुत सारा लोक मैंने कमेंट कले जे भाई तुमको सिल्वर प्ले बटन मिलनी जोटा कि यूट्यूब तरफ अवार्ड मिले कौन पर वीडियो बनईन आ फाइनाली मुझे आपंपाई वीडियो बनई नहीं आसी जहाँकि मत यूट्यूब सिल्वर प्ले बटन मिली जहाँकि कौन मिलला जदि आपंकर गोटे यूट्यूब चैनल अच्छे और आपण यूट्यूब चैनल में 1 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाउछथि ताले आपन को मिल जिवो यूट्यूब सिल्वर प्ले बटन जहाँकि तापे आपन को बहुत सारा क्राइटेरिया अच्छी ताको अप्लाई करिया पड़िबो तापर आपन गोटे फॉर्म आसीबो केवाईसी करिया पड़िबो तापर आपन पाखु पूरा होम डिलीवरी आसीबो जेंते ऑनलाइन रे ऑर्डर कले कौन सी गोटे जिनस जमी तार पूरा होम डिलीवरी आसे से भाई आप यूट्यूब चैनल अच्छे और आप 1 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाऊँगी ताले आपन पूरा घर पाखे आसिकी पूरा आपन को देजी जी तो जानते आपण को भल पाइबा केवल आपण को सपोर्ट पाई आम चैनल 1 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट है तापर हमको मिल चला जहाँकि मुझे आपको बहुत सारा धन्यवाद दूसरी आपण मैंने मो चैनल को सपोर्ट कर तो देखी पार्थे ये हूँ यूट्यूब सिल्वर प्ले बटन जहाँकि आम चैनल को अवार्ड मिलते देवाशीष त्रिपाठी आम चैनल ना जेहतु देवाशीष त्रिपाठी चैनल ना लिखाई 1 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट कर देती लिखाई आउ ये यूट्यूब लोगो भी मिल जाइए आपण मैंने निहाती भी देख पाते केवल आपण ए अवार्ड टी आम चैनल को मिल पार्टी केवल अवार्ड नुह ता सहित आमको गोटे लेटर आसी आम यूट्यूब सीईओ को तरफ ये लेटर टी आमको मिली आपण को भल पाइबा और आपण को सपोर्ट पाई ए जिनस आम चैनल को मिल पाला तो एमती आम चैनल को निहाती सपोर्ट करथां जिते 1 मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट हो सेते आमको आउ गोटे भी अवार्ड मिल जिवो जिते भी अवार्ड मिलबो मु आपन को सेते भी आउ गोटे वीडियो बनै कि जणाई दे तो एते कम विदाय नउची धन्यवाद।